Hello students, this is Bhagya sir. We are going with lesson number 6 today and it is the part 2 of the previous lesson, the 100 dresses part 1. You must be familiar with the characters of Peggy, Maddie and Wanda and how Wanda left school because of the constant harassment by the girls regarding her funny name and the 100 dresses she said she had. Part 1 ended with Wanda's winning the drawing competition where she had drawn 100 dresses with beautiful and sparkling colors. But unfortunately, she was not there to receive the applause and appreciation she duly deserved. Well, today we shall start with part 2. While the class was circling the room, the monitor from the principal's office brought Miss Mason a note. Miss Mason read it several times and studied it thoughtfully for a while. Then she clapped her hands. Attention class, everyone back to their seat. After the result was announced, Miss Mason made the class quiet and told the students to be on their seat. At the same time, the monitor came from the principal's office and brought one note for Miss Mason. And Miss Mason told the class to be attentive and all the students were to their seats. When the shuffling of the feet had stopped and the room was still and quiet, Miss Mason said, "I have a letter from Wanda's father that I want to read to you." वो जो लेटर आया था वो वेंडा के फादर की ओर से था और वो मिस मैसन स्टूडेंट्स के आगे रीड करना चाहती थी. Miss Mason stood there a moment and the silence in the room grew tense and expectant. सब बच्चों को ये जानने की इच्छा थी कि वेंडा की ओर से या वेंडा के फादर की ओर से जो लेटर आया है वो किस बारे में है. The teacher adjusted her glasses slowly and deliberately. Her manner indicated that what was coming this letter from Wanda's father was a matter of great importance. Everybody listened closely as Miss Mason read the brief note. जब Miss Mason उस लेटर को पढ़ रही थी तब सब ने अपने कान उस ओर लगाए हुए थे. Dear teacher, my Wanda will not come to your school anymore. Jack also. जैक वेंडा के ब्रदर का नाम था. नाउ वी मूव अवे टू बिग सिटी, नो मोर होलर पोलैक. अब हम एक दूसरी बड़ी सिटी में जा रहे हैं जहां हमारे बच्चों के जो नाम फनी कंसिडर किए जाते थे स्कूल में, ऐसा वहां नहीं होगा. नो मोर आस्क वाई फनी नेम, प्लेंटी ऑफ फनी नेम्स इन द बिग सिटी. योर्स ट्रूली, जॉन पेट्रॉन्स्की. ये वेंडा के फादर का लेटर था जिसका नाम था जैन पेट्रॉन्स्की और उन्होंने ये मेंशन किया था कि जो हैरेसमेंट हमारे बच्चों के नाम की वजह से आपके स्कूल में हुई थी वो अब हम जिस जगह जा रहे हैं वहाँ नहीं होगी क्योंकि वहाँ ऐसे नाम वाले दूसरे भी बच्चे होंगे. अ डीप साइलेंस मेट द रीडिंग ऑफ दिस लेटर. पूरा क्लास क्वाइट था. मिस मैसन टुक ऑफ अ ग्लासेस, ब्लू ऑन दैम and wiped them on her soft white handkerchief. Miss Mason ने अपने चश्मे उतारे, अपने white handkerchief से उसको साफ किए. Then she put them on again and looked at the class. When she spoke, her voice was very low. जब उन्होंने बच्चों को instruction देने शुरू की, उनकी आवाज़ काफ़ी धीमी थी. That's what Miss Mason said. I'm sure that none of the boys and girls in room 13 would purposely and deliberately hurt anyone's feeling because his or her name happened to be a long, unfamiliar one. Miss Mason ने बोला कि इस क्लास में बैठे किसी भी बच्चे ने purposely या deliberately किसी के नाम को लेके उसको hurt नहीं किया होगा. I prefer to think that what was said in thoughtlessness. अगर ऐसा कुछ हुआ है तो वो एक thoughtless act हुआ होगा. I know that all of you feel the way I do, that this is a very unfortunate thing to have happened. Unfortunate and sad both, and I want you all to think about it. ये जो घटना घटी है
वेंडा जैसी एक ब्राइट लड़की स्कूल छोड़ के चली गई वो एक अनफॉर्चुनेट एंड सैड इंसिडेंट है, और मुझे लगता है कि जो फीलिंग मेरे अंदर अभी चल रही है वो आप सब भी फील कर रहे होंगे। द फर्स्ट पीरियड वॉज अ स्टडी पीरियड। मैडी ट्राई टू प्रिपेयर हर लेसन्स बट शी कुड नॉट पुट हर माइंड ऑन हर वर्क। पहला पीरियड स्टडी का पीरियड था, मैडी ने अपने लेसन्स के अंदर या लेसन्स के प्रिपरेशन के अंदर बहुत ध्यान लगाने की कोशिश की लेकिन वो नहीं कर पा रही थी। शी हैड अ वेरी सिक फीलिंग इन द बॉटम ऑफ हर स्टमक। ट्रू शी हैड नॉट एंजॉयड लिसनिंग टू पेगी आस्क वेंडा हाउ मेनी ड्रेसेस शी हैड इन हर क्लोजेट बट शी हैड सेड नथिंग। मैडी अपने आप को गुनहगार महसूस कर रही थी ये समझ के कि पैगी ने जब वेंडा को हैरेस किया उसकी मजाक उड़ाई तो शी वॉज द विटनेस एट दैट टाइम। शी हैड स्टूड बाय साइलेंटली, वो मौन वहाँ खड़ी रही, एंड दैट वॉज जस्ट एज बैड एज वॉट पैगी हैड डन, वर्ज शी वॉज अ कावर्ड। शायद वहाँ खड़े रहना और वेंडा को प्रोटेक्ट न करना भी एक नाहिम्मत लड़की की निशानी ही थी जो अभी वो अपने आप को फील कर रही थी। एटलीस्ट पैगी हैडन्ट कंसिडर्ड दे वर बीइंग मीन बट शी मैडी हैड थॉट दे वर डूइंग रॉन्ग। पैगी ने शायद इस चीज़ को कंसिडर नहीं किया होगा लेकिन मैडी ने सोचा था कि ये गलत चीज़ है। शी कुड पुट हर सेल्फ इन वेंडा शूज, शायद वो अपने आप को वेंडा की जगह रख के देखती तो उसको पता चलता। गुडनेस, wasn't there anything she could do? If only she could tell Wanda she hadn't meant to hurt her feeling. काश वो वेंडा को बोल पाती कि ये जो थोड़ी हंसी मजाक हम कर रहे हैं उसमें हमें तुम्हें हर्ट करने का कोई इरादा नहीं है। She turned around and stole a glance at Peggy, but Peggy did not look up. She seemed to be studying hard. लग रहा था कि पैगी अपने काम में इतनी मशगूल है कि उसे शायद ये गिल्टी फीलिंग महसूस नहीं हो रही है। वेल वेदर पैगी फेल्ट बैडली और नॉट शी मैडी हैड टू डू समथिंग। पैगी को बुरा लगा हो या ना लगा हो लेकिन मैडी ने तय कर लिया था कि उसे कुछ करना पड़ेगा। शी हैड टू फाइंड वेंडा पेट्रोंस्की, उसने तय किया कि वो वेंडा पेट्रोंस्की को ढूंढ निकालेगी। मे बी शी हैड नॉट येट मूव्ड अवे, शायद वो अभी उतना दूर नहीं चली गई होगी। मे बी पैगी वुड क्लाइम द हाइट्स विथ हर, काश पैगी उसके साथ आए बॉगिंस हाइट की और, एंड दे वुड टेल वेंडा शी हैड वॉन द कंटेस्ट। वो वेंडा को जाके बताए कि वेंडा तुमने ड्राइंग कंपटीशन जीत ली है। दैट दे थॉट शी वॉज स्मार्ट, वो बहुत स्मार्ट लड़की है, एंड द 100 ड्रेसेस वर ब्यूटीफुल, और वो ये भी बताना चाहती थी कि जो 100 ड्रेसेस उसने डिजाइन किए हैं वो सारे ड्रेस बहुत ही ब्यूटीफुल ड्रेसेस हैं। व्हेन स्कूल वाज डिसमिस्ड इन द आफ्टरनून पैगी सेड विद प्रिटेंडेड कैजुअलनेस, जब दोपहर को स्कूल खत्म हुई तो पैगी ने ऐसे ही अपने कैजुअल टोन में मैडी को बोला, Hey, let's go and see if that kid has left town or not. चलो चल के देखते हैं कि क्या वेंडा ने ये टाउन छोड़ दिया है कि नहीं। So Peggy had the same idea. Maggie glowed. मैगी के चेहरे पे चमक आ गई कि पैगी के दिमाग में भी वही चल रहा है जो उसके दिमाग में चल रहा है। Peg was really all right. Peg अभी सही लड़की थी। The two girls hurried out of the building. अप द स्ट्रीट टॉवर्ड्स बोगिन हाइट्स, वो दोनों स्कूल के बाद बोगिन हाइट्स की ओर चलने लगी जहाँ वेंडा पेट्रोंस की रहती थी। द पार्ट ऑफ द टाउन दैट वोर सच अ फॉरबिडिंग एयर ऑन दिस काइंड ऑफ नवंबर आफ्टरनून, ये शहर का वो एरिया था जहाँ एक अनफ्रेंडली किस्म की हवा चलती रहती थी नवंबर में, ऐसे बारिश वाले मौसम में, ड्रिजली डैम्प एंड डिसमल। यहाँ ड्रिजली और डैम का मतलब रहेगा सैड फीलिंग वाली या होपलेसनेस वाली सिचुएशन वाली ये जो एटमोस्फियर थी वो। वेल एटलीस्ट सेड पैगी ग्रफली, आई नेवर डिड कॉल हर अ फॉरेनर,
और मेक फन ऑफ हर नेम। पैगी ने मैडी का कन्फेस किया कि एटलीस्ट उसने उसको कभी फॉरेनर कंसिडर नहीं किया था और ना ही उसके फनी नेम का मजाक उड़ाया था। आई नेवर थॉट शी हैड द सेंस टू नो वी वर मेकिंग फन ऑफ हर एनी वे। आई थॉट शी वॉज टू डम एंड गी, लुक हाउ शी कैन ड्रॉ। पैगी तो ये भी लगा कि शायद हमारा मजाक उड़ाने का उस पर कोई खास असर नहीं हुआ था या हमने कभी उसका असर देखा नहीं था, और देखो इतनी डम लड़की होने के बाद भी कितने ब्यूटीफुल पिक्चर उसने ड्रॉ किए हैं। मैडी कुड से नथिंग, मैडी कुछ नहीं बोली। ऑल शी होप्ड वॉज दैट दे वुड फाइंड वेंडा, दोनों की इच्छा थी कि वो वेंडा को ढूंढ निकाले। She wanted to tell her that they were sorry they had picked on her. वो वेंडा के आगे सॉरी फील करना चाहती थी कि उसने उसको काफ़ी हैरेस किया, काफ़ी उसको सताया। एंड हाउ वंडरफुल द होल स्कूल थॉट शी वॉज, और अभी ड्राइंग कॉम्पिटिशन जीतने के बाद कितना अच्छा पूरी स्कूल उसके बारे में सोच रही है। एंड प्लीज नॉट टू मूव अवे एंड एवरीबडी वुड बी नाइस। वो उसको ये भी कहना चाहती थी कि वो शहर और स्कूल छोड़ के ना जाए, क्योंकि अब के बाद पूरी स्कूल के बच्चे, पर्टिकुलरली रूम नंबर 13 के बच्चे उसके साथ अच्छी तरह बिहेव करेंगे। शी एंड पैगी वुड लाइट एनीबडी हु वॉज नॉट नाइस। वो और पैगी दोनों उन लोगों की खबर लेंगे जो उसके साथ अच्छा बर्ताव नहीं करेंगे। द टू गर्ल्स हरीड ऑन, पैगी और मैडी बहुत तेजी से चल के जा रही है। दे होप टू गेट टू द टॉप ऑफ द हिल बिफोर डार्क, और अंधेरा होने से पहले वो बोगिन साइट पहुंच जाना चाहती है। आई थिंक दैट्स वेयर द पैट्रन्स किज लीव, सेड मैडी पॉइंटिंग टू अ लिटल व्हाइट हाउस। बोगिन साइट पहुंचने के बाद एक व्हाइट हाउस दिखा दोनों को, और मैडी ने बोला कि शायद वो जो व्हाइट कलर का मकान है वहीं पे पैट्रन्स किज रहते होंगे। Wisp of old grass stuck up here and there along the pathway like thin kittens. The house and its sparse little yard looked shabby but clean. घर का जो आंगन था वो काफ़ी unarranged था लेकिन clean लग रहा था। It reminded Maddie of Wenda's one dress, her faded blue cotton dress, shabby but clean. इस situation ने मैडी को वेंडा के उस ड्रेस की याद दिलाई, वो ब्लू कलर का ड्रेस जो हमेशा क्रम्पल रहता था बट हमेशा क्लीन एंड नीट होता था। देयर वॉज नॉट अ साइन ऑफ लाइफ अबाउट द हाउस, घर में कोई हो ऐसी कोई साइन दिख नहीं रही थी। पैगी नॉक्ड फॉर्मली ऑन द डोर, पैगी ने दरवाजे को खटखटाया बट देयर वॉज नो आंसर, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। शी एंड मैडी वेंट अराउंड टू द बैकयार्ड एंड नॉक्ड देयर, मैडी और पैगी दोनों घर के पीछे वाले हिस्से में गए, साइड वाले हिस्से में गए, वहां भी उन्होंने खटखटाया बट देयर वॉज नो आंसर। देयर वॉज नो डाउट अबाउट इट, उसमें कोई शंका नहीं थी। द पैट्रन्स किज वर गॉन, पैट्रन्स के शहर छोड़ के चले गए थे। हाउ कुड दे एवर मेक अमेंड्स, अब कैसे वो वेंडा के सामने सॉरी बोल पाएंगे, अपनी गलती का एहसास उनको हुआ है वो कह पाएंगे। दे टर्न स्लोली एंड मेड देयर वे बैक डाउन द हिल, दोनों ने पैट्रन्स की इसका जो आंगन था वो छोड़ दिया और वो हिल से नीचे उतरने लगी। वेल एनी वे सेड पैगी, शी हैज गॉन नाउ, पैगी ने बोला कि अब तो ये लड़की चली गई है, सो वॉट कैन वी डू, अब हम क्या कर सकते हैं। बिसाइड्स वेन आई वॉज आस्किंग हर अबाउट ऑल हर ड्रेसेज शी प्रोबेबली वॉज गेटिंग गुड आइडियाज फॉर हर ड्राइंग, शी माइट नॉट इवन हैव वॉन द कॉन्टेस्ट अदरवाइज। पैगी अब ये क्रेडिट लेना चाहती है कि क्योंकि उसने वेंडा को 100 ड्रेसेस को लेके काफ़ी पूछा, काफ़ी चिढ़ाया, और यही रीज़न था कि वेंडा पैट्रन्स की इसको ये 100 ड्रेसेस ड्रॉ करने का आइडिया मिला था। मैडी टर्न दिस आइडिया केयरफुली ओवर इन हर हेड, फॉर इफ देयर वर एनीथिंग इन इट शी वुड नॉट हैव टू फील सो बैडली। मैडी को पैगी का ये आइडिया पसंद नहीं आया, क्योंकि अगर ऐसा होता तो शायद उसके हार्ट एंड सोल में ये बैड फीलिंग पैदा नहीं होती।
But that night, she could not get to sleep. और उस रात वो सो नहीं पाई. She thought about Wanda and her faded blue dress. वो वेंडा के बारे में सोचती रही. उसका वो जो क्रम्पल ब्लू ड्रेस था जो पहन के स्कूल में आती थी उसके बारे में सोचती रही. एंड द लिटल हाउस शी हैड लिव्ड इन. और वो छोटा सा मकान जो बोगिन साइट के ऊपर खड़ा था वाइट कलर का उसके बारे में वो सोच रही थी. एंड शी थॉट ऑफ द ग्लोइंग पिक्चर दोज 100 ड्रेसेस मेड ऑल लाइंड अप इन द क्लासरूम. एट द सेम टाइम क्लासरूम में लटकते हुए वो ब्यूटीफुल एंड ग्लोइंग कलर वाले 100 ड्रेसेस उसके नज़र के सामने घूमते रहे. At last, Maddie sat up in bed and pressed her forehead tight in her hand and really thought. This was the hardest thinking she had ever done. आज तक ऐसा नहीं हुआ था कि रात को मैडी को नींद ना आई हो. ऐसी हार्ड फीलिंग उसने कभी की हो. After a long time, she reached an important conclusion. काफ़ी देर सोचने के बाद वो एक नतीजे पर पहुंचती है. What is that conclusion? She was never going to stand by and say nothing again. If she ever heard anybody picking on someone because they were funny looking or because they had strange name, she would speak up. उसने तय किया कि आज के बाद कभी भी किसी के भी मजाक बनाने का वो हिस्सा नहीं बनेगी. अगर कोई लड़की किसी लड़की को चिढ़ाती है, हैरेस करती है, तो वो बोलेगी और ज़रूर बोलेगी. Even if it meant losing Peggy's friendship, अगर इसकी वजह से उसको पैगी की फ्रेंडशिप छोड़नी पड़ती है तो वो भी उसको मंजूर है. She had no way of making things right with Wanda, but from now on she would never make anybody else that unhappy again. अब Wanda क्योंकि वो शहर छोड़ के चली गई थी उसके आगे जाके वो माफ़ी नहीं मांग सकती है. पर उसने तय किया कि आज के बाद ऐसा कोई इंसिडेंट नहीं होगा जिसको उसकी वजह से मैडी की वजह से किसी को अनहैप्पी फील करना पड़े. ऑन सैटरडे मैडी स्पेंट द आफ्टरनून विथ पैगी. सैटरडे पूरा आफ्टरनून मैडी ने पैगी के साथ बिताया. दे आर राइटिंग अ लेटर टू वेंडा पेट्रोंस्की. उन्होंने मिलके वेंडा पेट्रोंस्की को एक लेटर लिखा. इट वॉज जस्ट अ फ्रेंडली लेटर टेलिंग अबाउट द कॉन्टेस्ट एंड टेलिंग वेंडा शी हैड वॉन. उन्होंने उस लेटर में वेंडा पेट्रोंस्की को लिखा था कि कैसे उसने वो कॉन्टेस्ट जीती है. एंड हाउ एवरीबडी वॉज हैप्पी सेइंग दैट. दे टोल्ड हर हाउ प्रेटी हर ड्राइंग्स वर. वो बताना चाहते थे लेटर में कि कितने ब्यूटीफुल पिक्चर्स उसने ड्रॉ किए थे. एंड दे आस्ट हर इफ शी लाइक्ड वेयर शी वॉज लिविंग एंड इफ शी लाइक्ड हर न्यू स्कूल. वो उन्होंने ये भी पूछना चाहा लेटर में कि क्या वो नई जगह जहाँ वो अभी रह रहे उसको पसंद है, नई स्कूल जिसमें वो पढ़ रही है क्या उसको वो पसंद है. दे हैड मैन टू से दे वर सॉरी बट इट एंडेड अप विद देयर जस्ट राइटिंग अ फ्रेंडली लेटर द काइंड दे वुड हैव रिटन टू एनी गुड फ्रेंड एंड दे साइंड इट विद लॉट्स ऑफ एक्सेस फॉर लव. एक्चुअली वो सॉरी कहना चाहते थे लेटर में लेकिन टिल द एंड ऑफ द लेटर वो उसमें सॉरी नहीं बोल पाए. ये उस किस्म का लेटर था जो किसी एक अच्छे दोस्त को लिखा जाता था. एंड एट द एंड ऑफ द लेटर दे ड्रू लॉट ऑफ हार्ट सिंबल टू शो देयर लव टॉवर्ड्स वेंडा पेट्रोंस्की. दे मेल्ड द लेटर टू बोगिन साइट राइटिंग प्लीज फॉरवर्ड ऑन द एनवेलप. एनवेलप के ऊपर उन्होंने प्लीज फॉरवर्ड करके बोगिन साइट का वो एड्रेस लिखा जहाँ वेंडा पेट्रोंस्की रहती थी. Days passed and there was no answer. बहुत दिन बीत गए लेकिन कोई जवाब नहीं आया. But the letter did not come back. Letter वापस नहीं आया था. So maybe Wanda had received it. शायद Wanda को letter मिल गया होगा. Perhaps she was so hurt and angry she was not going to answer. शायद वो इतनी hurt हुई है या इतनी गुस्सा हुई है इन दो लड़कियों के ऊपर कि वो letter का reply देना नहीं चाहती थी. You could not blame her. और इसके लिए आप उसको बिल्कुल ब्लेम नहीं कर सकते थे. वीक्स वेंट बाय एंड स्टिल वेंडा डिड नॉट आंसर. हफ्ते बीत गए लेकिन वेंडा की ओर से कोई जवाब नहीं आया. पैगी हैड बिगन टू फॉरगेट द होल बिजनेस. धीरे धीरे पैगी के दिमाग में से वेंडा और उसकी मेमोरीज गायब होने लगी थी.
एंड मैडी पुट हरसेल्फ टू स्लीप एट नाइट मेकिंग स्पीचेस अबाउट वेंडा। और मैडी के दिमाग में अभी भी उस वाक्य को बार बार वो याद करती थी, भुला नहीं पाई थी। वो रात को वो स्पीचेस के बारे में सोचती थी जो स्पीचेस वेंडा को डिफेंड कर सकती थी, डिफेंडिंग हर फ्रॉम ग्रेट क्राउड ऑफ गर्ल्स हु वर ट्राइंग टू टीज हर विथ हाउ मेनी ड्रेसेस हैव यू गॉट एंड बिफोर वेंडा कुड प्रेस हर लिप्स टुगेदर इन द टाइट लाइन द वे शी डिड बिफोर आंसरिंग मैडी वुड क्राई आउट स्टॉप देन एवरीबडी वुड फील अशेम्ड द वे शी यूज्ड टू फील। यहाँ वो ऐसा पिक्चर क्रिएट करती है दिमाग में कि वेंडा को लड़कियों ने घेर लिया है, वो उसको 100 ड्रेसेस के बारे में पूछती है और मैडी जोर से चिल्लाती है कि बंद करो ये सब, और सारी लड़कियों के चेहरे पर वो वही शर्म वाली फीलिंग देखना चाहती थी जो इस वक्त वो महसूस कर रही थी। नाउ इट वॉज क्रिसमस टाइम एंड देर वॉज स्नो ऑन द ग्राउंड, क्रिसमस बेल्स एंड अ स्मॉल ट्रीज डेकोरेटेड क्लासरूम। क्रिसमस के दिन नज़दीक थे, क्लासरूम को क्रिसमस वाले डेकोरेशन से सजाया गया था। ऑन द लास्ट डे ऑफ स्कूल बिफोर द हॉलीडेज द टीचर शोड द क्लास अ लेटर शी हैड रिसीव्ड दैट मॉर्निंग। वैकेशन के अगले दिन टीचर ने वो लेटर का जिक्र किया जो उनको वेंडा पेट्रोंस्की की ओर से मिला था। यू रिमेंबर वेंडा पेट्रोंस्की द लिटिल आर्टिस्ट हु वॉन द ड्रॉइंग कॉन्टेस्ट। मिस मैसन ने आके अनाउंस किया कि क्या आपको वेंडा पेट्रोंस की याद है जिसने वो ड्राइंग कॉन्टेस्ट जीती थी। वेल शी हैज रिटन मी, उसने मुझे लेटर लिखा है एंड आई एम ग्लैड टू नो वेयर शी लिव्स, और मैं खुश हूँ क्योंकि मुझे पता चल गया है कि वो कहाँ रहती है। बिकॉज नाउ आई कैन सेंड हर मेडल, अब मैं उसको उसका मेडल भेज सकती हूँ जो उसने जीता था ड्राइंग कॉम्पिटिशन को जीत के। आई वॉन्ट टू रीड हर लेटर टू यू, मैं वो लेटर आपके सामने पढ़ना चाहती हूँ। द क्लास सेट अप विद अ सडन इंटरेस्ट एंड लिसन इंटेंटली, पूरा क्लास शांति से बैठ गया और मिस मैसन को ध्यान से सुनने लगे। लेटर सेज दिस, डियर मिस मैसन, हाउ आर यू एंड रूम 13? प्लीज टेल द गर्ल्स दे कैन कीप दोज 100 ड्रेसेस बिकॉज इन माई न्यू हाउस आई हैव 100 न्यू वंस ऑल लाइंड अप इन माई क्लोज़ेट। रूम नंबर 13 की लड़कियों को आप वो 100 ड्रेसेस के पिक्चर दे देना क्योंकि मेरे नए घर में मैंने और 100 ड्रेसेस बनाए हैं और मेरे क्लोज़ेट में, मेरे कबर्ड में वो कम्प्लीटली लाइन में लगे हुए हैं। आई वुड लाइक दैट गर्ल पैगी टू हैव द ड्राॅइंग ऑफ द ग्रीन ड्रेस विद द रेड ट्रिमिंग एंड हर फ्रेंड मैडी टू हैव द ब्लू वन। पैगी नाम की लड़की को मैं वो ग्रीन ड्रेस देना चाहती हूँ जो रेड कलर के ट्रिमिंग से सजाया हुआ है, और उसकी दोस्त जो मैडी थी उसको मैं ब्लू वाला ड्रेस देना पसंद करूँगी। फॉर क्रिसमस आई मिस दैट स्कूल एंड माई न्यू टीचर डज नॉट इक्वलाइज विथ यू। क्रिसमस के दिनों में मेरी पुरानी स्कूल को मैं काफ़ी तहे दिल से याद करती हूँ और मेरे जो नए टीचर्स है वो आपके जितने माहिर नहीं है पढ़ाने में। मैरी क्रिसमस टू यू एंड एवरीबडी, उसने लास्ट में सबको क्रिसमस की विशेष दी थी। योर्स ट्रूली वेंडा पेट्रोंस्की। ऑन द वे होम फ्रॉम स्कूल मैडी एंड पैगी हेल्ड द ड्राइंग्स वेरी केयरफुली। जैसे लेटर में बोला था ग्रीन ड्रेस पैगी के लिए और ब्लू ड्रेस मैडी के लिए, वो मिस मैसन ने उनको हैंड ओवर किए थे और दोनों उन ड्रेसेस के बारे में सोच रहे थे। ऑल द हाउसेस हैड रिथ्स एंड होली इन विंडोज। जब वो जा रहे थे घर पे तो रास्ते में हाउसेस जो आते थे उन सबको सजाया हुआ था क्रिसमस डेकोरेशन से। आउटसाइड द ग्रोसरी स्टोर हंड्रेड्स ऑफ क्रिसमस ट्रीज वर स्टैक्ड। ग्रोसरी स्टोर के बाहर क्रिसमस के बहुत सारे ट्रीज डेकोरेट करके रखे गए थे एंड इन द विंडो कैंडी पेपरमेंट स्टिक्स एंड कॉर्नकोपियाज ऑफ शाइनी ट्रांसपेरेंट पेपर वर स्ट्रंग। और विंडोज़ के बाहर
कैंडीज थे, पेपरमिंट थे और काफ़ी डेकोरेटेड जो बॉक्सेस, गिफ्ट बॉक्सेस बनाए हुए थे क्रिसमस के लिए, वो सब पड़े हुए थे। द एयर स्मेल लाइक क्रिसमस एंड लाइट शाइनिंग एवरीवेयर रिफ्लेक्टेड डिफरेंट कलर्स ऑन द स्नो। ये क्रिसमस का जो माहौल था वो पूरे रास्ते में शहर में दिख रहा था। बॉय सेड पैगी, दिस शोज शी रियली लाइक्स अस। ये दो ड्रेसेस उसने पर्टिकुलरली हमको दिए है, इसका मतलब ये हुआ कि वो हमें बहुत पसंद करती थी। इट शोज शी गॉट अ लेटर एंड दिस इज हर वे ऑफ सेइंग दैट एवरीथिंग इज ऑल राइट। इसका मतलब ये कि हमारा लेटर उसको मिल गया है और ये दो ड्रेसेस हमें प्रेजेंट करने का मतलब ये है कि शी इज ऑल राइट एंड दैट्स दैट। आई होप सो, सेड मैडी सैडली। She felt sad because she knew she would never see the little tight-lipped Polish girl again and couldn't even really make things right between them. Maddie इसलिए दुखी थी क्योंकि उसको पता था कि वो Polish girl को कभी मिल नहीं पाएगी और वो जो sorry महसूस करती थी वो उसके आगे कभी convey नहीं कर पाएगी। She went home and she pinned up her drawing over a torn place in the pink फ्लावर्ड वॉलपेपर इन द बेडरूम। घर जाके उसने वो पिक्चर जो वेंडा ने उसको प्रेजेंट किया था वो लगाया, उसने पिनअप किया। द शेबी रूम केम अलाइव फ्रॉम द ब्रिलियंसी ऑफ द कलर। शेबी दिखने वाला जो रूम था वो उस एक पिक्चर की वजह से, उसमें जो ब्रिलियंट कलर थे उसकी वजह से शायद वो लाइव हो चुका था रूम, जगमगा उठा था। मैडी सेट डाउन ऑन हर बेड एंड लुक्ड एट द ड्रॉइंग। मैडी ड्राइंग देख रही थी अपने बेड पे ऊपर देख के। शी हैड स्टूड बाय एंड सेड नथिंग बट वेंडा हैड बीन नाइस टू हर एनीवे। ये उस बात से आश्वस्त थी कि वेंडा ने इसको ड्राइंग गिफ्ट में देकर शायद वो उतना बुरा महसूस नहीं कर रही थी, इसका एहसास दिलाया है। टीयर्स ब्लर्ड हर आइज एंड शी गेज्ड फॉर अ लॉन्ग टाइम एट द पिक्चर। गिल्टी फीलिंग के मारे उसकी आंखों में आंसू आ गए और उस पिक्चर को बड़े ध्यान से वो देख रही थी। देन हेस्टिली शी रब्ड हर आइज एंड स्टडीड इट इंटेंटली। वो खड़ी हुई और पिक्चर के नज़दीक जाके उसको बहुत क्लोजली स्टडी करने लगी। द कलर्स इन द ड्रेस वर सो विविड दैट शी हैड स्कैसली नोटिस द फेस एंड हेड ऑफ द ड्रॉइंग। उस ड्रॉइंग में इतने ब्यूटिफुल कलर्स भरे हुए थे, इतना स्पार्कलिंग पिक्चर लग रहा था कि शायद उस कलरफुल पिक्चर में बने फेस और हेड को देख नहीं पाई। बट इट लुक लाइक हर, वो ऐसा लग रहा था जैसे खुद का पिक्चर बनाया गया हो, मैडी का खुद का। मैडी इट रियली लुक लाइक हर ओन माउथ। ये जो चेहरा दिख रहा था पिक्चर के अंदर वो मैडी का खुद का था। वाई इट रियली लुक लाइक हर ओन सेल्फ, वेंडा हैड रियली ड्रॉन दिस फॉर हर। उस पिक्चर में जो ड्रॉ किया था चेहरा वो मैडी का ही दिख रहा था, तो क्या वेंडा ने स्पेशली ये पिक्चर उसके लिए डिजाइन किया था। एक्साइटेडली शी रैन ओवर टू पैगी। एक्साइटमेंट के मारे वो पैगी की ओर दौड़ती है। पैग शी सेड लेट मी सी योर पिक्चर, मुझे अपना पिक्चर दिखाओ। व्हाट्स द मैटर आस्क पैगी, पैगी ने पूछा कि क्या बात है। As they clattered up to her room where Wanda's drawing was lying face down on the bed. पैगी के उस रूम में वो दोनों गए जहाँ वेंडा का गिफ्ट किया गया पिक्चर पैगी के बेड के ऊपर पड़ा था। मैडी केयरफुली रेज्ड इट। लुक शी ड्रू यू। मैडी ने पिक्चर को उठाया और वेंडा को दिखाया कि देखो उसने इस पिक्चर में तुम्हें ड्रॉ किया है। दैट्स यू, ये तुम्हारा ही ड्रॉइंग है। She exclaimed, and the head and face of this picture did look like Peggy. What did I say? Said Peggy. She must have really liked us anyway. मैंने बोला था ना कि वो हमें लाइक करती थी और यही रीज़न है कि इस दोनों ड्राइंग में उसने हमारे फेस ड्रॉ किए हैं। Yes, she must have, agreed Maddie. और मैडी एग्री होती है कि शायद वो हमें इतना डिसलाइक नहीं करती थी कि इस तरह से हमारे पिक्चर ड्रॉ करे। शी रियली लाइक्ड अस एंड शी ब्लिंक्ड अवे द टीयर्स दैट केम एवरी टाइम शी थॉट ऑफ वेंडा
स्टैंडिंग अलोन इन दैट सनी स्पॉट इन द स्कूल यार्ड लुकिंग स्टॉलिडली ओवर एट द ग्रुप ऑफ लाफिंग गर्ल्स आफ्टर शी हैड वॉक्ड ऑफ आफ्टर शी हैड सेड श्योर 100 ऑफ देम ऑल लाइंड अप। मैडी के हार्ट एंड सोल के अंदर जो गिल्ट थी, एक अपराध की भावना थी, वो अब दूर हो चुकी थी। वेंडा आज भी उसको याद आ रही थी, उस स्कूल कंपाउंड में उन लड़कियों के बीच खड़ी हुई जहां लोग उसको उसका मजाक उड़ाते थे और उसका मजा लेते थे, लेकिन वो जो फीलिंग थी, गिल्टी फीलिंग, वो अब मैडी के दिलो दिमाग से चली गई थी। और दिस इज द एंड ऑफ पार्ट टू स्टूडेंट्स। होप यू हैव अंडरस्टूड इट वेल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।